टॉप मोस्ट है, उनको चिकन डिनर फ्री है। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। थैंक यू वॉचिंग माय न्यू वीडियो। तो वही आज हम जा रहे हैं एक बॉम्ब जगह पे जो रियल में वो मैं अभी मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, मेरे फ्रेंड का वेट कर रहा हूँ, वो आ जाए तो उसके बाद में हम दोनों साथ जाने वाले। ऑलराइट, अभी हम दोनों जा रहे हैं। ये मेरा फ्रेंड है, इसकी इंस्टाग्राम आईडी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। हम दोनों आज जा रहे हैं एक बहुत ही बॉम्ब जगह पे, उसका नाम है पबजी रेस्टोरेंट। मतलब ये सुना उस जगह के बारे में कि मतलब बहुत ज़्यादा बॉम्ब जगह है। और उस जगह के बारे में ये सीन है कि वहाँ पे अगर गेम खेलते हैं ना पबजी, तो मतलब ऐसा रियल वाला फील आता है कि रियल में मतलब पबजी खेल। अभी है ना पबजी रेस्टोरेंट जो बजाज के शोरूम के जस्ट सामने KTM बजाज, तो है ना ये रियल में इतनी बहुत जगह है ना। मतलब यहाँ पे आके आप पबजी खेलो बिल्कुल रियल फील आएगा। मतलब ये इतना प्यारा से बनाया गया है, स्काई गिफ्ट गिफ्ट बॉम्ब गन सब कुछ यहाँ पे, मतलब सब कुछ पूरा ऐसा बनाया है बिल्कुल रियल में पबजी वाला सीन हो। आपको यहाँ ये बनाए हुए कितना टाइम होगा? 6 मंथ कम्प्लीट हुआ। 6 मंथ कम्प्लीट हो चुके हैं। अच्छा, ये कहाँ पर है एक्चुअली में लोकेशन? जयपुर में है, वैशाली नगर। अच्छा, PL मोटर्स के जस्ट अपोजिट साइड। अच्छा, तो फिर ये आइडिया कैसा है? गेम खेलने के लिए आ गया। अच्छा, इतना ज़्यादा गेम का? गेम काफ़ी खेलते हैं, मैं और मेरे पार्टनर है आशीष। अच्छा, दोनों, और हम दोनों होटल मैनेजमेंट के बैकग्राउंड से। अच्छा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा आइडिया गया। मतलब ये है कि शायद इंडिया में फर्स्ट है ये, राजस्थान में तो फर्स्ट है। नहीं, इंडिया में फर्स्ट है। अभी हमारा फर्स्ट था, अब है दिल्ली में है। अच्छा, ये इंडिया में आपका मतलब इंडिया में हमारा फर्स्ट था। तो फिर कैसा फील हो रहा है अंदर से कि हमने कोई ऐसी चीज़ करी जो पूरे कंट्री में सिर्फ हमारे? काफ़ी अच्छा। और फिर पबजी से रिस्पॉन्स कैसा आया? अच्छा है। और ये आइडिया मेरे हिसाब से तो लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। हाँ, यहाँ पे काफ़ी गैदरिंग रहती है काम। हाँ, और
जगह देख के ऐसा लगता है कि आप यहाँ पे आके गेम खेलो तो बिल्कुल फिर आपको लाइव फील होगा कि आप पबजी के अंदर ही हैं। हाँ रियल में ये फील होने वाला है कि आप पबजी के अंदर सब कुछ गेम वेम खेल रहे हैं। और ये सब चीज़ ये सारी चीजें हैंडमेड है। ये हैंडमेड है सारी। ये ड्रॉ भी जितनी दिख रही है आपको सब हैंडमेड, प्रिंटिंग। हाँ कितना प्यारा बनाया था कि मतलब ऐसा फील हो रहा है कि रियल में रूम है। ये 3D वॉल है। हाँ वही। और तो मतलब ये है कि हमने अभी कॉफ़ी पी, टेस्ट ऐसा आया कि मतलब बॉम्ब कि मतलब ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ हमने लेवल, एक्चुअली हम होटल मैनेजमेंट के बैकग्राउंड से, तो हमने क्वालिटी भी इसी तरह से। हाँ तो वही क्वालिटी, मतलब क्वालिटी में एक नंबर। कॉम्प्रोमाइज। हाँ बहुत प्यारा, मतलब थीम भी बहुत प्यारी। और ये जो बाहर है इनका यूज़ थोड़ी कर सकते हैं। गिली सूट एक्चुअली पहले हम यूज़ करने देते थे, बट अब तो ये थोड़ा लाइट कपड़ा है तो फटने का डर है, इसलिए हम भी। ओके ये क्या है? ये टूर्नामेंट्स है जो ऑर्गेनाइज होता है संडे को, हर संडे को ऑर्गेनाइज होता है 10 PM रात। कहाँ पे? यहाँ? आप फ़ोन से भी खेल सकते हैं, यहाँ पे आके भी खेल सकते हैं। तो फिर इसमें क्या सीन होता है? प्राइस वगैरह सब है इसमें। आपको फर्स्ट विनर है तो 2500 है। हाँ। और सेकंड विनर है तो 1000 है। ओके। तो 10 टॉप मोस्ट है उनको चिकन डिनर फ्री है। और जो भी पार्टिसिपेट करते हैं उनको 20% ऑफ मेन्यू पे डिस्काउंट। तो फिर उसके लिए क्या करना पड़ता है? आपको नंबर दे रखे इस पे कार्ड से, उस पर हाँ। कॉन्टेक्ट करके अपना रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। और अगर आप बाहर से है तो पेटीएम के थ्रू भी अपना रजिस्ट्रेशन करवाना। अच्छा रजिस्ट्रेशन फीस क्या है? 100 रुपीज़। 100 रुपीज़। मतलब आप आते हो और गेम के इसके थ्रू पार्टिसिपेट करते हो, मतलब तो फिर तो एक तरह से जीते हुए हो। हाँ। कि मतलब ओके, अगर कोई बाहर मान लो ऑनलाइन गेम से खेल रहा है और जैसे वो अगर विनर, आप जयपुर से बाहर के भी है तो ओके। आपको जो प्राइस है वो पेटीएम हो जाती है। अच्छा अगर इसका विनर ऑफलाइन मतलब बाहर खेल रहा है, यहाँ बैक नहीं खेल रहा, हाँ तब भी आप अगर विनर है तो आप दोबारा आ सकते हैं प्राइस अपनी कलेक्ट करने, या हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं, हम आपको पेटीएम कर देंगे। ओके फिर इस संडे देखते हैं ट्राई करके। बिल्कुल। और हमारे सब्सक्राइबर को भी बोलते हैं। बिल्कुल। और तो हमारे सब्सक्राइबर को डिस्काउंट हाँ 20% सबको है। 20% जो भी पार्टिसिपेट करेगा उनको 20% डिस्काउंट। हाँ ये तो वो मतलब रियल वाला फील आ रहा है कि मतलब वो जो कलेक्ट करना पड़ता है रूम में। तो ये थीम आपने और आपके फ्रेंड ने मिलके सोची थी? हाँ मिलके, हम दोनों ही गेम खेलते तो। अच्छा कि मतलब हम गेम खेल के फिर में आइडिया आ गया कि ऐसा कुछ करने का। हमने सोचा कि ऐसा कुछ करते हैं जिसमें काम करने में मजा है। हाँ कि एक गेम भी हो रहा है, ऐसा ही होता है कि हम पबजी के अंदर ही। हाँ कि हम हमारे गेम भी खेल रहे हैं और इसको बैन भी नहीं कर सकते। बिल्कुल। इंडिया से पबजी बैन हो जाए लेकिन यहाँ जयपुर में नहीं हो नहीं सकता। मतलब हम हमारे गेम बिल्कुल हमेशा जिंदा रखते थे। बिल्कुल। हाँ तो मैं ना यहाँ से मतलब ये था कि बहुत पहले से सोच रहा था कि यहाँ का करना है, लेकिन क्या हुआ एक दिन मैं यहाँ से बस से जा रहा था, लेकिन मेरे को जगह के बारे में नहीं पता था। मैंने भी कहीं देखा था, मतलब वैसे ही गूगल चला रहा था एड्रेस कहीं का, लेकिन मेरे को देखा तो मैंने देखा कि कहाँ पर है। फिर जल्दी में चला गया, फिर मेरे को याद नहीं रहा। फिर एक दिन बस से जा रहा था तो मेरे को दिख गया। फिर बाद में मैं हैंड टू हैंड बस से उतरा, फिर रियल में चेक किया कि हाँ ये हो देंगे। फिर बाद में दूसरी बस पकड़ के वो अपना काम फिनिश करके फिर यहाँ का थैंक यू कि मतलब ऐसे जगह सोच ली और ऐसे जगह कर ली, मतलब रियल में यहाँ फील आने वाला बहुत गंदा वाला पबजी खेल के। मतलब या अभी आप शाम को आएंगे तो यहाँ पे आपको गेमर्स भी मिल जाएंगे। हाँ हाँ तो सारे टाइम में आएंगे, 2-3 घंटे सब मिल जाएंगे। हाँ हमारा भी है पबजी रेस्टोरेंट के नाम से, आप सर्च करेंगे तो क्लेम मिल जाएगा। अच्छा तो हमारा भी ग्रुप है, तो आप हमसे भी खेल सकते हैं। अच्छा कुछ भी हो, लेकिन एक बार इस यहाँ आके जरूर रेस्टोरेंट में आके जरूर देखना, मतलब रियल में बॉम्ब जगह है। एक तो यहाँ के ओनर बहुत अच्छे हैं, खाना बहुत अच्छा है।
और है ना कि मतलब फील रियल में ऐसा पबजी वाला फील है कि मतलब गेम प्ले बहुत तगड़ा। संडे को अगर हो सके तो संडे को जरूर आना, यहाँ पे टूर्नामेंट चलता है तो फिर टूर्नामेंट खेलने में सही ना। यहाँ पे टूर्नामेंट में 20% ऑफ मतलब ऑफ रहता है। Thanks for making a better video. I see you soon in the next vlog. Keep going, follow, don't boom. मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।